वरोरा नाका चौक में अवैध तरीके से जानवरों से भरा ट्रक अपघातग्रस्त हुआ। चंद्रपुर शहर के वरोरा नाका चौक में अवैध तरीके से जानवरों से भरा हुआ एक ट्रक रास्ते के डिवाइडर पर चढ़ने से अपघातग्रस्त हो गया। बताया जा रहा है कि इस ट्रक में तकरीबन 25 से 30 जानवर रखे गए थे और अपघात होने से कुछ जानवर जख्मी भी हुए हैं। अपघात होने के पश्चात ट्रक चालक घटनास्थल से फरार हो गया। आज तड़के सुबह नागपुर से तेलंगाना की ओर यह ट्रक जा रहा था। मौके पर प्राणी मित्र संगठन प्यार फाउंडेशन को इसकी जानकारी मिलते ही वो घटनास्थल पर पहुंचे तथा प्यार फाउंडेशन की टीम ने इसकी जानकारी रामनगर पुलिस को दी। पुलिस की टीम घटनास्थल पर पहुंचकर पंचनामा किया। बताया जा रहा है कि इसी तरह नागपुर मार्ग तेलंगाना जानवरों का अवैध तरीके से तस्करी होती रहती है, मगर इस पर अभी तक अंकुश नहीं लग पाया है। वहीं इस घटना के संबंध में रामनगर पुलिस तथा प्यार फाउंडेशन की ओर से जानकारी दी गई। आज दिनांक 10/2/20 रोजी पहाटे 4 वाजताच्या सुमारास नागपूरकडून एक चंद्रपूरकडे येणारा टाटा ट्रक याच्यामध्ये अवैधरित्या जनावरांची वाहतूक होत होती। ड्रायव्हरचे संतुलन जाऊन तो एक डिवायडरवर चढलेला आहे। त्याच्यामध्ये अपघात होऊन काही जनावर जखमी झालेले आहे। सध्या पुलिस तिथे कारवाई आमची पोलीस कारवाई तिथे सुरू है। सुबह के 4 बजे मेरे प्यार फाउंडेशन को ये सूचना मिली कि वरोरा नाके पे चंद्रपुर में एक ट्रक का दुर्घटना हुआ है। तो हम स्पॉट पे पहुंचे, हमारी पूरी प्यार फाउंडेशन की टीम। वहाँ देखा कि गाड़ी के अंदर से आवाज़ें आ रही थी, तो हमने जब खोल के देखा तो अंदर जानवर थे। तो हमने रामनगर थाने में इन्फॉर्म किया और अभी पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है।